दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। ये ग्लैमर बाइक है। इसके आगे से खट खट की आवाज़ आ रही थी, तो हम कैसे चेक करेंगे कि आवाज़ किस चीज़ की है। तो हमें सबसे पहले इसका वाइजर चेक कर लेना है। ऐसे ये देखिए, वाइजर सही है, इसका हिल नहीं रहा है, वाइजर हेडलाइट सही है। और उसके बाद फिर ये मेडीगार्ड चेक कर लेना है, ऐसे हिला के। मेडीगार्ड भी सही है, चारों बोल्ट इसके टाइट हैं। और वायरिंग भी चेक कर लेना है चक्के की, ऐसे वायरिंग भी सही है। तो अब हम चेक करेंगे इसकी हैंडल। तो हैंडल को चेक करना है ऐसे, ये देखिए मेरे से ढील है। तो आवाज़ दोस्तों यहीं से आ रही थी, इसके हैंडल से। तो हैंडल को हम टाइट कर देंगे, और हैंडल टाइट करने के लिए ये चारों बोल्ट खोलेंगे। लाओ और कभी कभी क्या होता है दोस्तों, ये ऊपर वाला बोल्ट भी ढीला रहता है, तब भी आवाज़ जो है आने लगती है हैंडल से। तो हम पहले ये चारों बोल्ट खोलेंगे, उसके बाद चेक करेंगे। और 19 नंबर इंच से इसको इधर थोड़ा मोड़ देना है। तो दोस्तों हैंडल टाइट करने के लिए अब हम ये बोल्ट खोलेंगे। तो दोस्तों ये बोल्ट ढीला नहीं था, टाइट था। तो पेचकस को लेंगे ऐसे, और हथौड़ी ऐसे टाइट करेंगे। ऐसे टाइट करेंगे और फिर देखेंगे हैंडल जाम तो नहीं है इसकी। अभी ढीली है, थोड़ा और टाइट करेंगे। थोड़ा और टाइट करेंगे ऐसे पेचकस और हथौड़ी से। तो ये देखिए दोस्तों, हैंडल को मैंने टाइट किया है, तो थोड़ा ज़्यादा टाइट है, तो इसको हम ढीला करेंगे। ऐसे थोड़ा ढीला करेंगे, और फिर चेक करेंगे। और अब जो है हैंडल सही है, तो अब हम इस बोल्ट को टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद फिर चेक करेंगे हैंडल। तो दोस्तों ये 30 नंबर का बोल्ट है, इसको मैंने टाइट कर दिया है। अब फिर चेक करेंगे हैंडल इसकी ढीली तो नहीं है। चेक करो। ये देखिए, मेरे से दिखाओ भाई कैमरा। ये देखिए, अब ढीली नहीं है, सही है। तो दोस्तों जब कभी भी इस तरह की आवाज़ आने लगे खट खट की, तो हम ऐसे सही कर सकते हैं।